DN राज सभी चितरंगी वासियों को एवं सभी दुकानदारों को यह सूचना देते हैं कि सभी को कोविड-19 2 गज दूरी वाले गोले जो है वो लगाने में मास्क लगा के बैठे। अपने दुकान में आने वाले व्यक्तियों को भी मास्क पहनने के लिए कहे, अन्यथा कार्रवाई उस दुकानदार पर होगी। माननीय कलेक्टर महोदय के द्वारा यह आदेशित किया गया है कि जो दुकानदार यदि इस तरीके के नियमों का पालन नहीं करता है तो उसको 2000 रुपए की अर्थदंड की राशि लगाई जाए। यह सूचना मैं सभी को आज बोलकर सुना रहा हूं। सभी को वार्निंग दी जा रही है कि सभी इन नियमों का पालन करें, अन्यथा कल से 2000 रुपए की राशि अर्थदंड के स्वरूप वसूल की जाएगी। इसी संबंध में आप लोगों को कल से सूचना दी गई थी, आप लोगों के द्वारा पालन नहीं किया गया। अधिकारीगण दुकानदारों का चालान करने के लिए आए हुए हैं क्योंकि आप लोगों ने पालन नहीं किया है, लेकिन उनसे निवेदन किया गया है कि दुकानदार हैं, व्यस्त रहते हैं, कुछ लोगों ने गोला लगा लिया है, कुछ लोगों को थोड़ी मोहलत दी जाए। इसलिए आप लोगों को आज की मोहलत दी जाती है, कल से सख्त कार्रवाई होगी, जुर्माना होगा। जुर्माना की राशि 2000 रुपए तय की गई है। और अपना स्वास्थ्य और जनता का स्वास्थ्य, ग्राहकों का स्वास्थ्य, इसकी ओर ध्यान दें और इसी में सबकी भलाई है। जो ग्राहक आते हैं आप उनको मास्क पहनने के लिए मोटिवेट करें, आप खुद भी मास्क पहने। बिना मास्क पहने कोई भी व्यक्ति आपकी दुकान पर जाएगा तो वो उसमें आपकी गलती ठहराई जाएगी, क्योंकि आपकी ड्यूटी है कि जो भी ग्राहक आएगा उसके लिए मास्क पहनने के लिए आप बोलेंगे कि बिना मास्क के हमारे पास मत आओ। वालों से भी अनुरोध है कि रोज छोड़कर अपना ठेला लगाए। अरे को नहीं लाया भाई। चितरंगी निरीक्षक DN राज से हमें जानना चाहेंगे कि ये जो कोरोना कोविड-19 के लिए जिला प्रशासन द्वारा आदेश जारी किया गया है, उसका पालन के लिए आपका क्या सतत प्रयास रहा? देखिएगा कि अभी जो 2 दिन से शहर में ये कार्रवाई चल रही है, इसमें संयुक्त कार्रवाई है। तहसील से, SDM साहब की तरफ से और हम लोगों की तरफ से, पुलिस की तरफ से संयुक्त कार्रवाई है। इसमें मुख्य रूप से बाजार में जो यातायात की व्यवस्था है, सबसे पहले मैं उसको दुरुस्त कर रहा हूँ। यहाँ के ऑटो चालक जो है नियंत्रण में नहीं है तो उनको समझाइश भी दी जा रही है और मोटर व्हीकल के एक्ट के तहत चालानी कार्रवाई भी की जा रही है। और इसके पीछे यही उद्देश्य है कि शहर की यातायात व्यवस्था सुधरे। उसी तारतम्य में दुकानदारों को भी हिदायत दी गई है कि जो है अपनी दुकान का सामान जो है रोड के दायरे से बाहर रखें। आज कुछ चालानी कार्रवाई हुई सर? हाँ, आज चालानी कार्रवाई की गई है, मास्क के लिए की गई है तहसीलदार साहब के द्वारा, और हमारे द्वारा जो है मोटर व्हीकल की कार्रवाई ऑटो और ट्रैक्टर और अन्य उसमें की गई है। सर होली मनाने के लिए कोई अच्छा संदेश सर लोगों के लिए? होली मनाने के लिए संदेश ये है, ये भाईचारे का प्रोग्राम है। तो अब जो है कोविड-19 की वजह से सख्ती ऊपर से हो चुकी है। बैडन में जहां आप लोग देख सुन रहे होंगे, वहां 144 धारा भी माननीय कलेक्टर महोदय द्वारा घोषणा कर दी गई है। शासन से कई निर्देश आए हैं कोविड के लिए। इसमें होली में गले मिलना पड़ता है, इसलिए होली मनाना शासन की ओर से बंद मान के चलिए, इसमें रोक है, क्योंकि हमको गले मिलना पड़ता है। आप किसी से होली मिलना है, दूर से मिले, टोलियों में ना जाए, हाथ जोड़कर जो है भारतीय परंपरा के तहत दूर से मिलें, गले ना मिले। गले में जो है मिलेंगे तो कोविड का प्रकोप चल रहा है वो प्रभावी हो सकता है।